मिलीमीटर मर्क्यूरी का प्रेशर ड्रॉप कर देगा। अब मुझे बताइए जैसे ही इनका प्रेशर 0 पे ड्रॉप करेगा, अब ये क्या होगा, वेल्व, ये वेल्व ओपन हो जाएंगे। नाउ दिस वेल्व विल ओपन अप। अब देखिए जब ये वेल्व ओपन होंगे तो क्या होगा, जो ब्लड ऊपर एकदम से नीचे आएगा ना, तो उसको क्या कहेंगे, लिख लीजिए। नंबर 3, ब्लड विल एंटर into ventricles from atrium but rapidly and will strike with the walls of ventricles to produce S3 हार्ट साउंड। तो बताइए अगर आपसे कहा जाए S3 हार्ट साउंड सिस्टोलिक या डायस्टोलिक, आंसर क्या होगा, डायस्टोलिक हार्ट साउंड। और ये किस फेज में सुनाई देगी, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज में। क्या ये किसी वेल्व के क्लोजर की वजह से या स्ट्राइकिंग ऑफ ब्लड विद द वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल की वजह से, स्ट्राइकिंग ऑफ ब्लड विद द वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल की वजह से, तो इसको आप S3 हार्ट साउंड कहेंगे। ठीक है, तो ये आपकी रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज है। अब इसके बाद क्या होगा, स्लो वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। देखिए अब नेक्स्ट, स्लो वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। ठीक है, और इसमें अभी ब्लड विल एंटर इनटू वेंट्रिकल्स फ्रॉम एट्रिया बट स्लोली, और इसमें कोई हार्ट साउंड सुनाई नहीं देगी आपको, इसमें कोई हार्ट साउंड आपको सुनाई नहीं देगी, बस इतने काफी है। ब्लड विल एंटर इनटू वेंट्रिकल्स फ्रॉम एट्रिया बट स्लोली। ठीक है, देखिए आपको कल भी मैंने बात की थी आपसे कि रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग और स्लो वेंट्रिकुलर फिलिंग दोनों को कलेक्टिवली क्या कहा था, मिड डायस्टोलिक कहा था ना। तो 70% ऑफ द ब्लड फ्रॉम एट्रिया विल एंटर इनटू वेंट्रिकल इन मिड डायस्टोलिक। नोट करके लिख लीजिए, नोट 70% ब्लड विल एंटर into ventricles, 70% blood will enter into ventricles from atria in mid diastole। और मिड डायस्टोली से मुराद क्या आपके पास, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज एंड स्लो वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज को आप कलेक्टिवली मिड डायस्टोली कहते हैं। ठीक है, अब लास्ट स्टेज कौन सी बची आपके पास, लास्ट स्टेज इज एट्रियल सिस्टम। हेडिंग दिए एट्रियल सिस्टम, लास्ट स्टेज इज एट्रियल सिस्टम। लास्ट स्टेज इज एट्रियल सिस्टम। अब देखिए एट्रियल सिस्टम में आपके ख्याल में सेंटेंस क्या लिखना चाहिए, ये बात बताइए, जो आप कहेंगे मैं लिख दूंगा जी, क्या लिखना चाहिए। देखिए समझ तो आपने लिया हुआ है सब कुछ, जस्ट सेंटेंस लिखना है ना। अब जो आपने समझा उसको अगर आपको से कहा जाए लिख के लिखने के टाइम कैसे लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे आप, इन दिस फेज एट्रिया विल कॉन्ट्रैक्ट and will push remaining 30% of the blood into ventricles and blood will strike with the walls of ventricle to produce S4 heart sound। ये लिखना चाहेंगे ना, लिख दूं मैं, फिर आप भी लिख लीजिए। एट्रिया विल कॉन्ट्रैक्ट to push 30% of the blood into ventricles that will strike with the walls of ventricles to produce S4 heart sound।
ठीक है, तो ये अब कार्डिक साइकिल कंप्लीट हो चुकी है। अब आप जानते हैं कि कार्डिक साइकिल के 7 फेजेस सब फेजेस हैं। इनको 2 मेन सब फेजेस में कैटेगराइज करेंगे, सिस्टली और डायस्टली में। सिस्टली के 3 फेजेस सब फेजेस और डायस्टली के 4 सब फेजेस। सबको आपने अंडरस्टैंड कर लिया। कार्डिक साइकिल अभी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम बात करेंगे इफेक्ट ऑफ इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन ऑन कार्डिक साइकिल। 2 कॉलम ड्रॉ कर लीजिए। ये 2 कॉलम्स ड्रॉ कर लीजिए। अब इस पे फर्स्ट कॉलम पे आप हेडिंग दीजिए इफेक्ट ऑफ इंस्पायरेशन और सेकंड कॉलम की आप हेडिंग देंगे इफेक्ट ऑफ एक्सपायरेशन। इफेक्ट ऑफ इंस्पायरेशन एंड इफेक्ट ऑफ एक्सपायरेशन ऑन कार्डिक साइकिल। स्पेस मेरे पास कम है तो आप लिख लीजिए ऑन कार्डिक साइकिल। देखिए बिल्कुल बच्चों की तरह इसको हम लिखेंगे। हम मुझे बताएं इंस्पायरेशन पे क्या होगा। देखिए इतना तो जानते हैं। फर्स्ट करें, ये मेरी बॉडी अगर वर्टिबल बॉडी के इक्विवेलेंट है, ये माइक स्टर्नम के इक्विवेलेंट, ये मेरे आर्म्स रिब्स के इक्विवेलेंट। तो अब जब आप इंस्पायरेशन करते हैं तो क्या होता है, ये नॉर्मली वर्टिबल बॉडी ऐसे, स्टर्नम ये और ये रिब्स ऐसे। तो जब आप इंस्पायरेशन करें तो क्या होगा और जब एक्सपायरेशन करें तो क्या होगा। इसको कहते हैं बकेट हैंडल मूवमेंट। ये जो रिब्स पे मूवमेंट होती है ड्यूरिंग इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, बिल्कुल वैसे जैसे बकेट की हैंडल मूव करते हैं। जो बाल्टी का जो जिससे बाल्टी को पकड़ते हैं उस जिस तरह वो आप मूव करते हैं, बिल्कुल वैसे ही मूव करते हैं। इंस्पायरेशन पे ये होगा और एक्सपायरेशन पे ये होगा। इसको बकेट हैंडल मूवमेंट कहते हैं। तो मुझे बताइए ड्यूरिंग इंस्पायरेशन जब ये ऐसे होगा तो एंटीरो पोस्टीरियर डायमीटर ऑफ चेस्ट केज क्या होगा, इंक्रीज। तो लिखिए आप, देखिए जो यहां लिखेंगे ना उसका रिवर्स वहां लिखेंगे आप। जो काम यहां पे हो रहा होगा समझे, उसका रिवर्स वहां पे होगा ना। तो लिखिए पहला सेंटेंस, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन क्या होगा, इंक्रीज इन एंटीरो पोस्टीरियर। अच्छा एक सेंटेंस अभी आगे शो भी लिखने का, यहाँ स्टॉप कर दीजिएगा। मुझे बताएं ड्यूरिंग इंस्पायरेशन जो डायफ्राम है वो ऊपर आएगा या नीचे आएगा, डाउनवर्ड मूव करेगा ना। तो बताएं फिर वर्टिकल डायमीटर क्या होगा, वो भी इंक्रीज होगा ना। इसके बाद ड्यूरिंग इंस्पायरेशन चेस्ट केज के 2 डायमीटर इंक्रीज होंगे, एक एंटीरो पोस्टीरियर और दूसरा वर्टिकल डायमीटर। जब ये डायफ्राम नीचे जाएगा तो बताएं वर्टिकल डायमीटर इंक्रीज होगा ना। तो साथ देखिए इंक्रीज इन एंटीरो पोस्टीरियर एंड प्लस वर्टिकल डायमीटर ऑफ थोरेसिक केज। ठीक है, तो इसके ऑपोजिट क्या लिखेंगे आप, विल डिक्रीज। दोनों डायमीटर डिक्रीज करेंगे, ऑपोजिट में यही लिखेंगे ना, दोनों डायमीटर विल डिक्रीज। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या होगा। अब मुझे बताएं जब एंटीरियर पोस्टीरियर वर्टिकल डायमीटर इंक्रीज होगा तो इंट्राथोरेसिक वॉल्यूम क्या होगा। देखिए अब नंबर 2, इंक्रीज इन इंट्रा thoracic volume and decrease in intra abdominal volume। ऐसे ही होगा या नहीं होगा। ये जब डायफ्राम डाउनवर्ड मूव करे तो इंट्रा एब्डोमिनल वॉल्यूम डिक्रीज कर जाएगा ना। और इसका रिवर्स क्या होगा, इंक्रीज इन यानी कि एक्सपायरेशन में क्या होगा, यहां पे इंक्रीज तो वहां डिक्रीज लिखेंगे, यहां डिक्रीज लिखेंगे, डिक्रीज इन। अगर इंस्पायरेशन पे थोरेसिक केज और इंट्रा एब्डोमिनल वॉल्यूम इंक्रीज हुए तो वहां पे क्या लिखिए, विल डिक्रीज। दोनों वॉल्यूम, इंट्रा थोरेसिक वॉल्यूम में डिक्रीज करेगा एक्सपायरेशन के दौरान और
इंट्रा एब्डोमिनल वॉल्यूम क्या होगा, वो क्या करेगा, अच्छा वो इंक्रीज करेगा, ये इंक्रीज करेगा, इसका रिवर्स लिखना है ना आपने, इंट्राथोरेसिक प्रेशर वॉल्यूम इंक्रीज और इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर डिक्रीज ना, तो रिवर्स क्या होगा, ये डिक्रीज और ये इंक्रीज, ठीक है। अब आप सोच के बताएं, अगर यहाँ का प्रेशर डिक्रीज करें और यहाँ का प्रेशर इंक्रीज करें तो बताएं आपका जो ब्लड है वो नीचे से ऊपर जाएगा या ऊपर से नीचे आएगा। देखिए जब आप यहाँ का प्रेशर डिक्रीज करें तो इसको कहते हैं सक्शन प्रेशर, जब यहाँ का प्रेशर इंक्रीज करेगा तो क्या होगा, ये ब्लड को पुश करेगा, ये ब्लड को सक करेगा, ये ब्लड को पुश करेगा, तो बताएं वीनस रिटर्न टू राइट हार्ट क्या होगा, इंक्रीज। तो देखिए इस केस में वीनस रिटर्न टू राइट हार्ट विल इंक्रीज, और इसके अगेंस्ट वहां क्या लिखेंगे, विल डिक्रीज। इसका मतलब अगर आपसे कहा जाए कि वो कौन सी फेज है जिसमें राइट हार्ट का वीनस रिटर्न इंक्रीज होगा, इंस्पायरेशन या एक्सपायरेशन, और एक्सपायरेशन में क्या होगा, वीनस रिटर्न टू द राइट हार्ट डिक्रीज। लॉजिक आपके सामने, ठीक है। नेक्स्ट नंबर 4, मुझे बताइए जब राइट हार्ट का वीनस रिटर्न इंक्रीज होगा, जब राइट हार्ट का वीनस रिटर्न इंक्रीज होगा तो बताइए यहाँ का एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम फिर क्या हो जाएगा, यहाँ पे एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम क्या होगा। देखिए नॉर्मली एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम कितना होता है, 140 ml ना, तो ये यहाँ का इंक्रीज हो रहा है तो 140 ml को क्रॉस करेगा। देखिए कितना क्रॉस करेगा बुक्स में मेंशन नहीं है, बस बुक्स में इतना मेंशन है, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ द राइट हार्ट विल इंक्रीज ड्यू टू इंक्रीज इन वीनस रिटर्न। चूंकि इंस्पायरेशन में वीनस रिटर्न टू द राइट हार्ट इंक्रीज हो रहे हैं, उस वजह से राइट हार्ट का एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम भी इंक्रीज होगा। अगर नॉर्मल 140 ml है तो इंक्रीज होके कहाँ पे जाएगा, बुक्स मेंशन नहीं करते, लेकिन मैं मेंशन करूंगा, क्योंकि अगर ये मेंशन है कि तो कुछ आगे पॉइंट समझ में नहीं आएंगे। जब तक यहाँ वैल्यू हम मेंशन नहीं करेंगे ना, तो जो मैसेज कन्वे कर रहे हैं वो मैसेज कन्वे नहीं हो पाएगा, तो इसलिए मैं एक वैल्यू यहाँ पे रखूंगा। अब ये बुक्स लिखती है कि विल इंक्रीज फ्रॉम 140 ml, 140 ml से एक्सीड हो जाएगा, क्रॉस करेगा उससे इंक्रीज हो जाएगा। और ये फर्स्ट करें कितना इंक्रीज होगा, मैंने 160 ml रख दिया यहाँ पे, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम विल इंक्रीज अप टू 160 ml। नॉर्मल आप जानते हैं 140 ml, तो क्या लिखेंगे, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ राइट वेंट्रिकल, अभी राइट वेंट्रिकल की बात करें, लेफ्ट वेंट्रिकल की बात नहीं करें, ठीक है, ऑफ राइट वेंट्रिकल विल इंक्रीज अप टू 160 ml, ठीक है। अब मुझे बताइए कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन जब वीनस रिटर्न टू द राइट हार्ट इंक्रीज करेगा एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम राइट हार्ट वेंट्रिकल का इंक्रीज करेगा अप टू 160 ml, तो ड्यूरिंग एक्सपायरेशन क्या होगा, डिक्रीज कहां से करेगा, 140 से या 160 से, 160 से ड्रॉप करके कहां पे आएगा, 140 पे आ जाएगा, विल डिक्रीज अप टू 140 ml, ठीक है। 140 ml से इंक्रीज करके 160 पे चला गया था, अब 160 से ड्रॉप करके कहां पे आएगा, 140 ml पे आ जाएगा, ठीक है। ये अंडरस्टैंड कर लिया आपने, ये जो था आपका राइट हार्ट। अब इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन लेफ्ट हार्ट पे क्या होगा सर, उससे बात करें। नेक्स्ट नंबर 5, अब मुझे बताइए ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, अच्छा ये इस डिस्कशन में थोड़ी देर यहाँ स्टॉप कर दूँ, स्टॉप होकर मैं एक मैसेज कन्वे करके फिर यहाँ वापस आते हैं, वो आपने एक साइड पे लिखना आपने, क्योंकि ये अभी कंटिन्यू करेंगे पूरा ये पेज भी हम वहाँ से यहाँ तक फिल करेंगे, इतनी स्पेस आपके पास होनी चाहिए। अब जो मैं लिखवाने जा रहा हूँ किसी एक साइड पे कॉम्प्लीमेंट्री लिखेंगे आप। देखिए मैंने अब जो चीज़ डिस्कस करनी है, देखिए आगे कंटिन्यू करना है, लेकिन उससे पहले ये मैसेज कन्वे करना है, फिर इसको कंटिन्यू करेंगे। देखिए अब जो चीज़ मैं आपको मैसेज कन्वे करना है ये कि रिलेशन बिटवीन कार्डिक साइकिल एंड रेस्पिरेटरी साइकिल, एक साइड पे लिख लीजिए कॉम्प्लीमेंट्री, रिलेशन बिटवीन कार्डिक साइकिल एंड रेस्पिरेटरी साइकिल। कार्डिक साइकिल और रेस्पिरेटरी साइकिल में रिलेशन है क्या?
देखिए आपने कार्डियक साइकिल तो अंडरस्टैंड कर ली थी ना, अब रेस्पिरेटरी साइकिल को अंडरस्टैंड कर। रेस्पिरेटरी, देखिए जब आपने कार्डियक साइकिल को अंडरस्टैंड किया तो उससे पहले आपने हार्ट रेट को देखा था ना, और आपने कहा हार्ट रेट इज 72/60 सेकेंड, फिर वहाँ से आपने एक कार्डियक साइकिल का टाइम पीरियड कैलकुलेट किया। तो यहाँ पे अगर आपसे कहा जाए रेस्पिरेटरी साइकिल, तो बताएं रेस्पिरेटरी साइकिल को देखने के लिए क्या देखना होगा, रेस्पिरेटरी रेट देखना होगा। तो हेडिंग दीजिए रेस्पिरेटरी रेट। आप जानते हैं नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट कितना होता है, 10 to 20। नॉर्मल क्या होता है, 10 to 20/60 सेकेंड। पर 60 सेकेंड से बाद यानी कि 1 मिनट में आप 10 से 20 दफ़ा सांस ले सकते हैं आप, ये नॉर्मल रेंज है। 10 to 20 रेस्पिरेटरी साइकिल पर 1 मिनट या पर 60 सेकेंड, ये नॉर्मल आपके पास है। ऑन एवरेज जो है, या जो हर इंडिविजुअल वो नॉर्मली क्या रेट होता है, 12। हम ऑन एवरेज की बात करेंगे, ठीक है। ऑन एवरेज के 12/60 सेकेंड। देखिए अगर एक 60 सेकेंड में 12 रेस्पिरेटरी साइकिल्स हैं, तो आपने अगर एक रेस्पिरेटरी साइकिल का टाइम पीरियड कैलकुलेट करें तो क्या करेंगे आप, लिख लीजिए आप 1 रेस्पिरेटरी साइकिल का अगर आपने टाइम कैलकुलेट करें तो क्या होगा, 60 डिवाइड बाई 12, आंसर क्या होगा, 5 सेकेंड। यानी कि एक जो रेस्पिरेटरी साइकिल्स में क्या दो चीज़ें होंगी, इंस्पायरेशन और एक्सप्रेशन को कलेक्टिवली 1 रेस्पिरेटरी साइकिल कहते हैं। यानी कि जब आप एक दफ़ा सांस लेते हैं और एक दफ़ा सांस बाहर निकालते हैं, इसको एक रेस्पिरेटरी साइकिल कहते हैं। 1 इंस्पायरेशन फॉलोड बाई 1 एक्सपायरेशन विल बी लेबल्ड एज 1 रेस्पिरेटरी साइकिल। और आप जानते हैं सांस लेने और सांस निकालने की जो दौरानी है वो 5 सेकेंड है। तो 1 रेस्पिरेटरी साइकिल विल बी इक्वल टू 5 सेकेंड। अच्छा, सांस आप लें भी, फिर आप उसको रिलीज भी कीजिए, एक्सप्रेशन भी कीजिए, और नोट करें इसमें से ज़्यादा प्रोलॉन्ग फेज कौन सी वाली, इंस्पायरेशन या एक्सप्रेशन। एक नॉर्मल तरीके से सांस लीजिए और देखें ये जो नॉर्मल तरीके से सांस है आपके इंस्पेक्शन के अकॉर्डिंगली किस फेज का टाइम ज़्यादा था, इंस्पायरेशन का, और एक्सप्रेशन का कम। तो बताइए फिर इंस्पायरेशन का टाइम पीरियड कितना होगा, इंस्पायरेशन बताइए, इस 5 सेकेंड से कितना आप इंस्पायरेशन को देंगे आप, 3 सेकेंड। इतनी ज़्यादा नहीं करनी, 3.5, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्या है, एक्सपायरेशन। तो एक्सपायरेशन के लिए बाकी टाइम क्या बचा, 2 सेकेंड, ठीक है। तो देखिए एक जो रेस्पिरेटरी साइकिल है वो 5 सेकेंड के इक्विवेलेंट है, और इस 5 सेकेंड में आपने इंस्पायरेशन भी किया, आपने एक्सपायरेशन भी किया, और आपने देखा कि इंस्पायरेशन इज लॉन्गर देन एक्सपायरेशन। तो अगर इंस्पायरेशन लॉन्गर है तो उसका ड्यूरेशन ज़्यादा होगा, 3 सेकेंड, और एक्सपायरेशन शॉर्टर है तो उसका ड्यूरेशन कम होगा, 2 सेकेंड। तो मुझे बताइए इंस्पायरेशन विल बी फॉर 3 सेकेंड एंड एक्सपायरेशन विल प्रोलॉन्ग फॉर 2 सेकेंड, ऐसे ही है ना। तो मुझे बताइए कार्डियक साइकिल का टाइम पीरियड क्या था, 0.8। तो मुझे बताइए ड्यूरिंग इंस्पायरेशन कितनी कार्डियक साइकिल्स आएंगे, ऑलमोस्ट 4 to 5, लिख लीजिए। तो ये कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन क्या होगा, 4 to 5 कार्डियक साइकिल्स। ये जब आप सांस अंदर ले जा रहे होंगे उस टाइम 4 to 5 कार्डियक साइकिल मिल चुकी होंगी आपको, 5 नहीं तो 4 तो मिलेंगी ना आपको, ठीक है। और जब आप एक्सपायरेशन कर रहे होंगे तो कितनी कार्डियक साइकिल मिलेंगी आपको, ऑलमोस्ट 3 कार्डियक साइकिल्स। तो इसका मतलब है ड्यूरिंग 1 रेस्पिरेटरी साइकिल एटलीस्ट आपको 7 कार्डियक साइकिल तो मिलेंगी ना। यानी कि जब एक दफा सांस अंदर लिया और एक दफा सांस बाहर जब निकाला, इस पूरे प्रोसेस के दौरान टोटल कार्डियक साइकिल कितनी दफा आएंगी आपके पास, 7 कार्डियक साइकिल तो आ ही जाएंगी ना। ये चीज क्लियर होगी आपको, ये अंडरस्टैंड करिए। ये थी आपकी मैचिंग, ये था रिलेशन बिटवीन रेस्पिरेटरी साइकिल एंड कार्डियक साइकिल। यानी कि जिस टाइम आप सांस ले रहे हैं उस टाइम ऑलमोस्ट 3 to 4 कार्डियक साइकिल मिल जाएंगी आपको, और जब आप सांस निकाल रहे हैं उस टाइम भी ऑलमोस्ट 3 कार्डियक साइकिल मिल जाएंगी आपको। तो यानी कि पूरी एक कंप्लीट रेस्पिरेटरी साइकिल के दौरान टोटल कार्डियक साइकिल कितनी मिलेंगी आपको, ऑलमोस्ट 7 कार्डियक साइकिल्स मिलेंगे आपको। ये चीज क्लियर हो गया। अब इस बेस्ड नॉलेज के साथ अब यहाँ पे आते हैं वापस, इस बेस्ड नॉलेज के साथ यहाँ पे आएंगे। अब मुझे बताइए ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, अब मुझे बताइए ड्यूरिंग इंस्पायरेशन क्या होगा, क्या हो रहा है, गौर से देखें। एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर आपका, वर्टिकल डायमीटर लंग का आपके चेस्ट केज का इंक्रीज कर रहे हैं ना, तो ऐसे में लंग्स आपके कंप्रेस होंगे या इन्फ्लेट होंगे, लंग्स इन्फ्लेट करेंगे ना। तो लिखें इस केस में क्या होगा, लंग्स विल इन्फ्लेट, लंग्स विल इन्फ्लेट, और वहां पे क्या होगा, लंग्स विल डिफ्लेट। यानी कि इंस्पायरेशन के दौरान लंग का साइज बड़ा हो जाएगा और एक्सपायरेशन के दौरान लंग का साइज छोटा हो जाएगा।
अब मुझे बताएं, जब लंग का साइज बड़ा होगा ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, तो ऐसे में लंग्स की ब्लड को अकोमोडेट करने की कैपेसिटी क्या होगी? इंक्रीज और डिक्रीज? तो लिखिए, लीडिंग टू इंक्रीज ब्लड अकोमोडेटिंग कैपेसिटी। कैपेसिटी ऑफ लंग्स, तो लंग्स की ब्लड को अकोमोडेट करने की कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगी। और उस केस में क्या होगा? लीडिंग टू डिक्रीज ब्लड अकोमोडेटिंग कैपेसिटी ऑफ लंग्स। तो लंग्स की ब्लड अकोमोडेट करने की कैपेसिटी इसमें डिक्रीज करेगी। तो मुझे ये बताइए, जब इंस्पायरेशन चल रही होगी तो इंस्पायरेशन के दौरान कितनी कार्डिक साइकिल्स नोट किया आपने? इंस्पायरेशन के दौरान कितनी कार्डिक साइकिल नोट की? 4 to 5। तो इसका मतलब जब आप सांस ले रहे होंगे तो उस दौरान जितनी भी कार्डिक साइकिल्स आएंगी, उस दौरान आपके राइट हार्ट से ब्लड ऑलमोस्ट 4 टाइम तो इजेक्ट आउट होगा ना। आपके राइट हार्ट से ब्लड 4 टाइम तो इजेक्ट आउट होगा। ब्लड सारा कहाँ जाएगा? लंग्स में, और लंग्स इन्फ्लेट हुए में वो अकोमोडेट कर लेंगे। और जब वो अकोमोडेट करेंगे तो ऐसे में वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट क्या हो जाएगा? ड्यूरिंग इंस्पायरेशन की बात करें, देखिए ड्यूरिंग इंस्पायरेशन आपने कहा लंग्स इन्फ्लेट हो चुके हैं। जब लंग्स इन्फ्लेट हो चुके हैं, लंग्स बड़े हो चुके हैं, जितना भी ब्लड यहाँ पे आएगा ये अकोमोडेट कर लेगा। और जब लंग्स ब्लड को अकोमोडेट कर लेगा तो बताएं अब लंग्स से ब्लड ने आना कहाँ पे है? वापस आपके लेफ्ट एट्रियम में आना है, लेफ्ट एट्रियम में आना है। तो बताएं ड्यूरिंग इंस्पायरेशन वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट क्या होगा? इंक्रीज या डिक्रीज? डिक्रीज। सब एग्री है ना इस बात से? फिर लिख लीजिए। देखिए मैंने बात की, पहले मैंने राइट हार्ट की बात किया, मैं लेफ्ट हार्ट की बात करने जा रहा हूं। तो क्या लिखेंगे नेक्स्ट? नंबर 6, वीनस रिटर्न टू लेफ्ट हार्ट विल डिक्रीज। और उसके एक्सपायरेशन में क्या होगा? एक्सपायरेशन में लंग्स कोलैप्स करेंगे, डिफ्लेट करेंगे, और इस दौरान जितना ब्लड उन्होंने संभाल के रखा हुआ होगा तो वो सब ब्लड को स्क्वीज आउट करेंगे ना। और जब ब्लड स्क्वीज आउट होगा सारा ब्लड कहाँ पे आएगा? लेफ्ट हार्ट में आएगा। और जब लेफ्ट हार्ट में आएगा बताएं ड्यूरिंग एक्सपायरेशन वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट क्या होगा? इंक्रीज।